हेलो दोस्तों, मेरा नाम श्रुति है और आज की वीडियो पे हम लोग बनाएंगे एक उड़ता हुआ चिड़िया। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पर थोड़ा सा टेढ़ा करके जो हूँ के लिखता हूँ। ये देखिए दोस्तों, थोड़ा सा टेढ़ा करके हम लोग यहाँ पर के लिखेंगे। ये देखिए दोस्तों, अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से कर दीजिएगा, और ये वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर हम लोग इसका सिर निकालेंगे। ये देखिए दोस्तों, अंदर के साइड। अभी जो है दोस्तों, हम लोग यहाँ पर इसका आई बनाएंगे बीच में दोस्तों, यहाँ इसका बीच में। अभी दोस्तों इसका हम लोग आईब्रोज निकालेंगे दोस्तों, इसी के आँख के ऊपर। अभी दोस्तों इसका जो है छूंछ बनाएंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से कुछ दोस्तों। अभी चलिए इसका जो है नीचे वाला पार्ट बनाते हैं, ये कुछ इस तरीके से दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अभी इसका पहला पर बनाते हैं। थोड़ा सा लंबा करके इस तरीके से नीचे की ओर ले जाएंगे इसकी पर को, धीरे धीरे करके पर को ले जाएंगे। अभी बनाते हैं इसका दूसरा पर। ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरीके से लंबा कर देंगे और अभी नीचे की ओर ले जाएंगे दोस्तों, कुछ इस तरीके से। अभी जो है की का जो लाइन है उसे थोड़ा लंबा कर देते हैं। ये जो है अभी बनेगा इसका नीचे वाला पर दोस्तों, नीचे वाला पर। अभी थोड़ा ऊपर की ओर ले जाएंगे, कुछ इस तरीके से दोस्तों। अभी जो है इसका पेट बनाएंगे दोस्तों, यहाँ से निकाल देते हैं इसका पेट, धीरे धीरे करके निकाल देते हैं दोस्तों। ये थोड़ा टेढ़ा हो गया, चलिए इसको साइज कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, अभी जो है इसका अंदर को जो है सजा देंगे, थोड़ा सा डेकोरेट कर देंगे। बस वीडियो में मज़ा तो आ रहा है ना। अगर मज़ा आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अभी बनाएंगे दोस्तों हम लोग इसका पैर। पेट में जो है थोड़ा सा बीच में और 1-2 करके निकालेंगे, 1-2। अभी नीचे में थोड़ा सा एक और। गाइस दोस्तों, जो है हमारा कितना सुंदर पंछी बनके रेडी हो चुका है दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।